एक गांव में एक बूढ़ी औरत और एक शरारती बंदर रहते थे। उनके पास एक बड़ी हाथी थी, जिसकी पीठ पर बैठकर दोनों गांव में घूमा करते। एक दिन बूढ़ी औरत को बहुत तेज भूख लगी। बंदर झट से ट्रैक्टर पर बैठकर बाजार गया और 10 से 15 किलो जलेबी फाफड़ा ले आया। बूढ़ी औरत बहुत खुश हुई और अकेले ही सारा जलेबी फाफड़ा खा गई। थोड़ी देर बाद उसका पेट खराब हो गया और वो गुस्से में बंदर को मारने लगी। बंदर रोने लगा और बोला, दोस्तों, लाइक सब्सक्राइब कर दो।